नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। मैं आपका दोस्त फिर हाजिर हूँ आपके लिए एक स्वास्थ्यवर्धक जानकारी को लेकर। आज हम बात करेंगे दोस्तों अनार के छिलकों के फायदों के बारे में। हम सभी लोग अनार खाने के बाद अनार के छिलके को बेकार समझकर फेंक देते हैं, लेकिन अनार खाने के जितने ज़्यादा फायदे होते हैं उतने ही इसके छिलके भी गुणकारी होते हैं। आप अनार तो खा लेते हैं मगर उसके छिलके को यूं ही फेंक देते हैं, लेकिन अब ऐसा ना करें क्योंकि आज हम इसके ढेर सारे फायदे बताने जा रहे हैं। अनार के छिलके को सुखाकर उसका पाउडर बना लें और उसे एक शीशी में भरकर रख लें, या फिर उसे पीस कर उसके रस का प्रयोग कीजिए। अनार के छिलके स्वास्थ्य के साथ सुंदरता को भी निखारते हैं। अनार का छिलका गले का टॉन्सिल, हृदय रोग, मुहांसे, झुर्रियाँ, मुंह की बदबू, बवासीर, खांसी और नक्सीर जैसी बीमारियों से राहत दिलाने में लाभदायक है। अगर गले में टॉन्सिल या दर्द है तो अनार के छिलके के पाउडर को थोड़े से पानी में उबाल लें, फिर इस काढ़े को छानकर ठंडा करके गरारे करें। ऐसा दिन में कई बार करें, आपको ज़रूर लाभ मिलेगा। अनार के छिलके में ढेर सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि हृदय की बीमारी से बचाता है, साथ ही कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करता है। 1 चम्मच अनार के छिलके का पाउडर लें, उसे गर्म पानी में मिलाएं और रोज़ाना पिएं। इसके साथ अपने आहार में सुधार करें और रोज़ाना व्यायाम भी करें। अगर मुहासों की समस्या है तो अनार के छिलके को सुखाकर भून लें और ठंडा होने पर पीसकर चेहरे पर लगाने से मुहासों की समस्या से छुटकारा मिलता है। अगर झुर्रियाँ आ गई हैं चेहरे पर तो छिलकों को सुखाकर इसका पाउडर बनाकर इसमें गुलाब जल मिलाकर इसको फेस पैक की तरह चेहरे पर लगाने से त्वचा जमा बनती है और झुर्रियाँ दूर हो जाती हैं। अनार के छिलके को सुखाकर उसके पाउडर को पानी के साथ रोजाना पीने से मासिक धर्म में अधिक ब्लीडिंग नहीं होती। अगर मुंह से बदबू आती है या मसूड़ों से खून आता है तो 1 गिलास पानी में सूखे हुए छिलके का पाउडर मिला लें। उसके बाद इस पानी से दिन में 2 बार कुल्ला करें, इससे मुंह से बदबू नहीं आएगी। अगर मसूड़े मजबूत बनाने हैं तो काली मिर्च पाउडर के साथ अनार के छिलके का पाउडर मिक्स करें और उसे दांतों तथा मसूड़ों की मालिश करें। इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो हड्डियों को मजबूती देते हैं, खासतौर पर रजोनिर्वत महिलाओं को। इसका सेवन करने के लिए 1 गिलास गर्म पानी में 2 चम्मच अनार के छिलके का पाउडर मिला लें। इसको टेस्टी बनाने के लिए इसमें नींबू का रस और हल्का सा नमक भी मिला सकते हैं और इस काढ़े को रात को सोने से पहले पिएं। यह आपकी हड्डियों को मजबूती देगा। अगर आप बवासीर से परेशान हैं तो 10 ग्राम अनार के छिलके का चूर्ण बनाकर इसमें 100 ग्राम दही मिलाकर खाने से बवासीर ठीक हो जाती है। या अनार के छिलके का चूर्ण 8 ग्राम ताज़े पानी के साथ प्रतिदिन सुबह शाम प्रयोग करें, इससे भी आपको बवासीर में फ़ायदा मिलेगा। अगर खांसी से परेशान हैं तो अनार के सूखे छिलके को पीसकर 5 ग्राम लें और उसमें 0.10 ग्राम कपूर मिला लें। यह चूर्ण दिन में 2 बार पानी में मिलाकर पीने से भयंकर से भयंकर खांसी भी ठीक हो जाती है। अनार के छिलके को सनस्क्रीन के तौर पर भी लगाया जा सकता है। सूखे छिलके को किसी भी तेल के साथ मिक्स करके चेहरे पर लगाने से यह सन टैनिंग से रोकता है। अगर आपको स्वपन दोष की प्रॉब्लम है तो अनार के छिलके का रस शहद के साथ रोजाना सुबह शाम लेने से स्वपन दोष दूर हो जाता है। तो दोस्तों, ये थे अनार के छिलके के बेमिसाल फ़ायदे। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर जरूर कीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।